Hi, my name is Amulya Ratan. I'm 16 years old. I enjoy a lot और मैं बहुत कम पढ़ती हूँ, पढ़ाई पे ध्यान नहीं देती हूँ, मस्ती ज्यादा करती हूँ। फिर बाप जो ऐतिहासिक मार लगाएगा ना, ओहो हो। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो, लेकिन नहीं। कोई सेंस है इस बात की? को हंसाने के लिए फेमस हूँ, मतलब लोगों को मेरी स्माइल बहुत पसंद है। झूठ बोल रहा है। और मेरे को जानता नहीं। आया हूँ फेम हाउस में बहुत सारा फन करने और फेम पाने। निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल, कोई जरूरत नहीं। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसे प्यार की थपकी दे।